आज हम बनाएंगे मैगी सेवई। इसकी सामग्री 2 कटोरी सेवई, 1 कटोरी पत्ता गोभी, आधी कटोरी गाजर, 1 कटोरी उबला हुआ मटर, 2 प्याज, 1 कटोरी मिश्रित शिमला मिर्च, 2 से 3 चम्मच घर में बना मैगी मसाला, स्वाद अनुसार सेंधा नमक और कच्ची घानी तेल फ्राई करने के लिए। इसकी विधि, एक कढ़ाई में तेल गरम करें, जब कढ़ाई में तेल गर्म हो जाए तब सारी सब्जियां भूनें। अब इसमें मैगी मसाला डालें और 5 मिनट के लिए पकाएं। अब इसमें सेवई, आवश्यक अनुसार पानी और नमक डाल के 5 से 7 मिनट के लिए पकाएं। जब सेवई पक जाए तो उसे एक प्लेट में निकाल लें। आपकी मैगी सेवई तैयार है।